दोस्तों, आप कोई भी ऑडियो सुनते हैं या वीडियो देखते हैं और उस समय आपके फ़ोन का ये जो साउंड वाला जो स्पीकर दिया हुआ है ये काफ़ी जो है दोस्तों कम आवाज़ निकालता है। तो आपको ये वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको एक ऐसा ज़बरदस्त ट्रिक बताया जाएगा ना, जिससे फ़ोन का साउंड दोस्तों यहाँ पे 100% है ना तो 200% तक जो है बढ़ जाएगा। कहने का मतलब है कि अगर आपके फ़ोन का साउंड अगर 100% आ रहा है, ठीक है, और काफ़ी कम है, तो वो जो है डबल हो जाएगा, 200% जो है हो जाएगा। तो कमाल का ट्रिक है दोस्तों। किसी भी फ़ोन के साउंड को आप 2 गुना बढ़ा पाइएगा, लेकिन आपको उसके लिए वीडियो पूरा देखना होगा। तो ये होगा कैसे, क्या करना है फ़ोन में, जानने के लिए पूरा सेटिंग आपको करना होगा फ़ोन में, तभी जो है आप ये अपने फ़ोन में कर पाइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए तो यहाँ से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर फिटर करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब नहीं तो कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में आप लोग स्पीकर साउंड लिख के भेज दीजिए। अब चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं फ़ोन के साउंड को कैसे बढ़ाइएगा। तो फ़ोन के साउंड दोस्तों हम लोगों को कब ज़रूरत होता है, जब ऑडियो सुनते हैं या वीडियो देखते हैं, उस समय काफ़ी कम निकलता रहता है। हम लोग चाहते रहते कि साउंड जो है बढ़ जाए। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर से ये ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है बेस बूस्टर इक्वलाइज़र। देखिए कितना ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है, 10 एम है, 1 करोड़ से ज़्यादा है और रेटिंग भी काफ़ी बढ़िया मिला हुआ है। ओपन कीजिएगा, एग्री पे टच करना है, उसके बाद अलाउ परमिशन दे दीजिएगा। ये बोल रहा है नोटिफिकेशन बार में, इसको ऑन कर दीजिए, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन बार ये ऑन हो गया। अब चाहे तो लॉक स्क्रीन के भी जो है इसको देख सकते हैं। चलिए बैक आता है। अब इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त इंटरफेस है। अब देखिए, नॉर्मल कोई भी गाना सुनिएगा ना तो ये आपको इतना ही 50% साउंड देगा, 50% बूस्ट रहेगा। लेकिन आप यहाँ पे दोस्तों इसको 100% कर सकते हैं। देखिए बढ़ाने का ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए 50 कर देते हैं, यहाँ पे 52 है, ठीक है। अब मैं कोई ऑडियो जो है दोस्तों, जैसे कि कोई ऑडियो जो है यूट्यूब पर बजा देता हूँ, ठीक है। नो कॉपीराइट म्यूजिक सर्च करते हैं, नो कॉपीराइट म्यूजिक। तो ये नो कॉपीराइट म्यूजिक है। यहाँ पे हम कोई ऑडियो बजाते हैं, ये सुनिए, इसका फुल साउंड सुनिए। तो ये फुल साउंड है, ये देखिए ये फुल साउंड है। अब यहाँ पे हम इसको 100 करते हैं। अब वही साउंड सुनिए। तो अभी भी आपको जो है दोस्तों यहाँ पे कोई चेंज नहीं दिखा रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो ऑप्शन है यहाँ पे टच करना है, इसको 200% करना है। यहाँ पे चाहे तो 150%, 100% भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं 150 पर आपको साउंड सुनाता हूँ, ये सुनिए। तो थोड़ा बढ़ गया, अब 200% पर सुनिए, ओके। अब वही साउंड सुनिए। अब 100 पर सुनिए, वही 100 पर हम सुनाते हैं ताकि पता चले कि इसका जो ओरिजिनल साउंड है कितना है। ये 100 वाला साउंड है। अब सुनिए, तो ये 100 साउंड है, जो कि फ़ोन का नॉर्मल साउंड है। इससे ज़्यादा हम कर नहीं सकते हैं, लेकिन वही ये एप्लीकेशन डालते हैं तो यहाँ पे साउंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हम लाइव दिखाए हैं, लाइव करके दिखाया है। आप यहाँ पे साउंड बढ़ाना चाहते हैं तो 200% पर करके छोड़ दीजिए, साउंड काफ़ी ज़्यादा निकलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो से कोई सवाल है नीचे बता सकते।